Assalamu alaikum, everyone. I'm Aisha Fayaz. I'm an equity research analyst at K2 Securities. I welcome you all to the corporate briefing session for Fauji Foods Limited. We are here with the management of Fauji Foods, represented by the Chief Executive Officer, Mr. Usman Ahmed Saab. And we also have the Chief Financial Officer, Mr. Waseem Haider Saab, who's here with us. And they are going to discuss the second quarter CY 2023's results with us. So right now we're conducting both physically and virtually. For physically, we have, I think, more than 10 participants have joined us in PSX. And for virtual participants, we have more than close to around 40 participants who have joined us virtually. So yeah, so without any further delays, I would like to, you know, request the management to please begin today's session. Thank you. एक चीज जी, वी ऑलवेज स्टार्ट विद दिस, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. हम आपको अपने एक्चुअल रिजल्ट्स दिखाते हैं ड्यूरिंग द डिस्कशन. कभी कभार फ्यूचर की भी कुछ एक्सपेक्टेशंस या उसके ऊपर बात होती है, तो दे आर नॉट रिप्रेजेंटेटिव. सो प्लीज डू नॉट मेक एनी इन्वेस्टमेंट डिसीजन बेस्ड ऑन आर एक्सपेक्टेशंस ऑफ द फ्यूचर. दे आर जस्ट डिस्कशंस. ठीक, एक्चुअल रिजल्ट्स हैं, उन एक्चुअल रिजल्ट्स के ऊपर फोकस करते हैं. आगे चलिए. Right. Assalamu alaikum. Start karne se pehle ji, what we'd like to highlight is our vision on the previous slide, please. Yeah. So as a company, it is really important that we know what does FFL stand for. Fauji Foods or hum log, we feel this vision or purpose resonates very closely with us. And our purpose is unleashing Pakistan's promise in everything we touch. Why is it so? Because hum samajhte hain Pakistan to a large extent is a promise unfulfilled. And we are very honest to accept that Fauji Foods has also been a promise unfulfilled. And we want to unleash that promise, and we want to unleash the potential that exists in the consumer business, in the dairy business in this country. And we want to unleash that through our products, jo ke stand karte hain for taste, how we work with our customers, how we work with our farmers, and how we work with our employees and shareholders. Main hamesha slide se start karta hun. Ye do Fauji Foods ki key strengths hain. Hamara portfolio shayad Pakistan ki dairy companies ka sabse complete portfolio hai. With butter, milk, tea creamer, cheese, it's a complete dairy portfolio. Aur hamari ek dusri bahut badi strength हमारे ग्रुप की स्ट्रेंथ है. जो फौजी ग्रुप जिसका कि हम हिस्सा हैं, हैज वन ऑफ द स्ट्रॉन्गेस्ट परफॉर्मिंग मेंबर्स एंड स्ट्रॉन्गेस्ट परफॉर्मिंग कंपनीज इन पाकिस्तान. सो दीज आर टू वेरी इंपॉर्टेंट स्ट्रेंथ्स दैट वी ऑलवेज वर्क विद. अच्छा जी, सो वी आर हैप्पी टू रिपोर्ट कि हमारा रेवेन्यू जो है H1 2022 से डबल हो गया है. अल्हम्दुलिल्लाह, हम 4.7 बिलियन पे थे पिछले साल पहले 6 महीनों में, इस वक्त हम 9.8 बिलियन पे हैं. हमारा जीपी जो है वो कोई तकरीबन 600% ग्रो किया है, 179 मिलियन से 1.2 बिलियन पे आ गया हुआ है. ईबिटा पिछले साल हम नेगेटिव थे पहले 6 महीनों में 465 मिलियन से, इस दफा वी आर पॉजिटिव 448 मिलियन से, विच मींस के 913 मिलियन का हमने शिफ्ट किया है अपने बिजनेस की परफॉर्मेंस में. पिछले साल हमारा जो लॉस था वो 1.2 बिलियन था पहले 6 महीनों का, इस साल अल्हम्दुलिल्लाह वो 147 मिलियन पे है. सो हमने तकरीबन 1.1 बिलियन का कंपनी की परफॉर्मेंस में शिफ्ट किया है. अगर आप रेवेन्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो पहला हाफ 2021 में हमारा रेवेन्यू था 4.4 बिलियन, पहला हाफ 2022 में हमारा रेवेन्यू था 4.7 बिलियन, यानी हमने 6% 7% बढ़ाया था एक साल में. और इस दफा हम 4.7 बिलियन से 9.8 बिलियन पे आए हैं, दैट मींस हमने अपना रेवेन्यू 105% बढ़ाया. अगर हम पहला हाफ 2022 देखें 4.7 बिलियन था, सेकेंड हाफ में हम 57% उसको ग्रो कर चुके हुए थे रेवेन्यू को, यानी बाय द टाइम हमने दिसंबर क्लोज किया तो हमारा रेवेन्यू जो था ये हाफ टू का वो 7.5 बिलियन पे था.
अभी हाफ वन में हम 9.8 बिलियन पे हैं, तो हम कंसिस्टेंटली अल्लाह का शुक्र है ग्रो कर रहे हैं अपने रेवेन्यूज को भी और प्रॉफिटेबिलिटी भी। एक चीज आई थिंक इट इज इम्पोर्टेंट टू नोट कि ये हमारा हाईएस्ट रेवेन्यू है अभी तक जब से ये कंपनी फौजी फूड्स ने टेक ओवर की है 2016 से, तो दिस इज द हाईएस्ट रेवेन्यू फॉर H1 एवर जो इस कंपनी ने किया है। ये हमारी स्टोरी है। अगर आप देखें तो पिछले सालों से लॉसेस चलते आते हैं मंथ ऑन मंथ, हम इसकी इंप्रूवमेंट की कोशिश में लगे हुए थे और अल्लाह का करम है कि जी हमने मार्च से कंसिस्टेंटली 4 महीने पॉजिटिव रिजल्ट्स डिलीवर किए हैं। यानी मार्च में हमारा जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स था वो 29 मिलियन था, अप्रैल में 5, मई में 7 और जून में 10 मिलियन, और हमने ये जो क्वार्टर टू है इसमें टोटल 22 मिलियन का प्रॉफिट दिखाया है। नहीं मैंने क्वार्टर टू नहीं, अब हम हाफ वन को दिखा रहे हैं, मैंने क्वार्टर टू आपको वैसे बता दिया हुआ। अगर आप देखें तो ये हमारा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो क्वार्टरली चलता आ रहा है पिछले सालों से, ये उसकी एवोल्यूशन है। अगर आप देखिए तो हम क्वार्टर टू 2022 में 754 मिलियन के लॉस पे थे और वहां से फिर हमने इसको रिकवर करना शुरू किया, और क्वार्टर वन 2023 में हम 169 मिलियन के लॉस पे थे। और इसमें एक चीज ध्यान में रखिएगा कि इसमें 300 मिलियन का इंटरेस्ट कॉस्ट डली हुई थी क्वार्टर वन के अंदर, जिसको अगर हम निकाल देते, हमें अप्रूवल्स में थोड़ा सा टाइम लग गया, अदरवाइज हमारा क्वार्टर वन भी सिग्निफिकेंटली पॉजिटिव होता। और क्वार्टर टू अब हमने जो क्लोज किया उसमें 22 मिलियन का हम प्रॉफिट दिखा रहे हैं। जी तो ये रिजल्ट्स थे, बट ज्यादा अहम चीज ये है कि ये रिजल्ट्स और जो टर्न अराउंड हम देख रहे हैं, ये स्लाइड में आपको पिछले 3 क्वार्टर से प्रेजेंट कर रहा हूं, और ये इस स्ट्रेटेजी की आउटकम, इस स्ट्रेटेजी के 3 पिलर्स थे हमारे, सबसे अहम फ्यूलिंग ग्रोथ। लेकिन वो ग्रोथ कैसे ली जाए, वो ग्रोथ ली जाए ऐसे पोर्टफोलियो से जो कि सस्टेनेबल हो और मार्जिन अक्रेटिव। एक हमारा ओवरऑल मार्जिन फोकस, विच मीन्स कि हमने प्राइसिंग इन्फ्लेशन से ज्यादा लेनी है या इन्फ्लेशन के बराबर लेनी है ताकि मार्जिन डाइल्यूट ना हो। और तीसरी चीज ये कि रूट टू मार्केट, जब हमने अपना पोर्टफोलियो स्ट्रेटजी चेंज की तो ऐसा रूट टू डिस्ट्रीब्यूशन स्ट्रेटजी बनाई जाए जो कि उसको सपोर्ट करे। ये हमारा ग्रोथ पिलर था, जैसे कि वसीम ने बताया, अभी मैं आगे जाके आपको दिखाऊंगा। अल्हम्दुलिल्लाह नॉट ओनली हैव वी ग्रोन इन रेवेन्यू, वी हैव आल्सो ग्रोन इन वॉल्यूम। दूसरी पिलर था स्ट्रेटजी का कॉग्स रिडक्शन, कि हमने अपना ग्रॉस सस्टेनेबिलिटी लेकर आनी है पीएनएल के स्ट्रक्चर में, उसके लिए जरूरी है कि कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस या कॉग्स को रिड्यूस किया जाए। उसके लिए हमने फोकस किया था एनर्जी पे, हमने फोकस किया था प्रोसेस ऑप्टिमाइजेशन पे और पैकेजिंग और मटेरियल एफिशिएंसीज पे। सो अल्हम्दुलिल्लाह ऑल ऑफ दैट, जैसे वसीम ने पॉइंट आउट किया, जो आपको हमारे ग्रॉस मार्जिन में इंप्रूवमेंट नजर आ रही है, दैट्स अ रिजल्ट ऑफ दिस स्ट्रेटजी इन प्लेस। और ये स्ट्रेटजी इट्स नॉट ओवर येट, ये जर्नी है और ये कॉन्टिन्यूअस जर्नी। हमने कुछ डिस्टेंस कवर कर लिया है, अभी हमने और डिस्टेंस कवर करना है इन्हीं 3 पिलर्स पे। और तीसरा बहुत अहम पिलर है केपेबिलिटी, कि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ये सलाहियत पैदा करना कि जो हमारा एम्बिशन और हमारा पोटेंशियल है वो अचीव कर सके, वो स्किल सेट ऑर्गेनाइजेशन के अंदर पैदा करना और वो प्रोसेसेस डिजिटलाइजेशन लेकर आना जिसके थ्रू हम अपने टारगेट्स को और एम्बिशंस को अचीव करते जाए। तो ग्रोथ की हमने बात की, वी कैन गो टू द नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। सबसे अहम ग्रोथ का मैंने आपको बताया हमारा पोर्टफोलियो पिवट था। हमारे पास्ट में क्या था, हम बहुत सा टी क्रीमर बेचते थे, वो टी क्रीमर जब हम बेचते थे तो उसका मार्जिन बहुत लो था, और जब हम उसके मार्जिन इंप्रूव करने के लिए प्राइस इंक्रीज करते थे तो वॉल्यूम गिर जाता था। तो हमने एक फैसला किया कि सस्टेनेबिलिटी तब आएगी अगर हम ऐसा पोर्टफोलियो बेचें जो कि जिसमें पाकिस्तान जैसे एनवायरमेंट में प्राइस लेने की सलाहियत हो। हमने स्ट्रेटजी पे काम करना शुरू किया, नूरपुर पे फोकस किया, बटर पे फोकस किया, चीज पे फोकस किया, क्रीम पे, फ्लेवर्ड मिल्क पे, एंड एज अ रिजल्ट आज तकरीबन 85% हमारी सेल आ रही है वैल्यू एडेड पोर्टफोलियो से।
सो दैट्स अ बिग शिफ्ट जो कि कारोबार में सस्टेनेबिलिटी लेकर आ रही है। इसी तरह मैंने बात की कि अच्छी बात यह है, आपने पीछे रेवेन्यू की फिगर्स देखी, बट ज्यादा अहम चीज ये है कि हमारा वॉल्यूम 10% ग्रो किया है फर्स्ट हाफ में, डिस्पाइट ऑफ दीज प्राइस इंक्रीजेस, डिस्पाइट ऑफ द इन्फ्लेशनरी प्रेशर, हमने फर्स्ट हाफ में 10% से ग्रो किया है, जिसमें हमारा दूध नूरपुर मिल्क इज द फास्टेस्ट ग्रोइंग UHT मिल्क इन पाकिस्तान फॉर ऑलमोस्ट 1 year नाउ, और इसकी ग्रोथ 51% है। टी क्रीमर, जैसे मैंने आपको बताया कि हमारी स्ट्रेटेजी है, ये सस्टेनेबल वॉल्यूम नहीं है, इस पे हमने मार्जिन को सेफगार्ड किया है, और अगर हमारा वी आर विलिंग टू लूज वॉल्यूम ऑन दिस एज लॉन्ग एज हमारा मार्जिन प्रोटेक्टेड हो, तो वी हैव डिक्लाइंड देयर, बट इन ऑल अदर कैटेगरीज अल्हम्दुलिल्लाह वी हैव ग्रोन। इसी तरह एक है कि हमारा पोर्टफोलियो कहां ग्रो कर रहा है, बट दूसरी चीज ये है कि हमारे तमाम ज्योग्राफिकल रीजंस भी ग्रोथ में, अगर आपको याद हो, और सबसे अहम टर्न अराउंड इसमें कराची इटसेल्फ का है। कराची एक बहुत बड़ी आबादी वाला शहर है, किसी भी कारोबार के लिए, कंज्यूमर बिजनेस के लिए इट्स इंपॉर्टेंट है कि कराची, लाहौर, इस्लामाबाद ग्रो करें, तो हमारे तीनों मेट्रो रीजन्स ग्रोथ पे हैं, वॉल्यूम टर्म्स में भी और वैल्यू टर्म्स में भी। और इसी तरह ये जो इस स्लाइड को दिखाने का मकसद ये है कि हमारी ग्रोथ ऑल इनकम्पैसिंग है, वी आर ग्रोइंग इन ऑल आवर ज्योग्राफीज अल्हम्दुलिल्लाह। इस ग्रोथ के पीछे एक बहुत बड़ा फैक्टर हमारी डिस्ट्रीब्यूशन ड्राइव है। तो हमने कैपेबिलिटी में आज से एक साल पहले हमने स्टेट ऑफ द आर्ट सेकेंडरी सेल सिस्टम में इन्वेस्ट किया था, जिससे हमारे पास रियल टाइम इंफॉर्मेशन आती है, और बेस्ड ऑन दैट हमने अपनी डिस्ट्रीब्यूशन 18,000 दुकान से 33,000 दुकान ऑलमोस्ट डबल कर दी हुई है, जैसे आप आखिरी कॉलम में देख रहे हैं। माइंड यू, जो फर्स्ट कॉलम है, ये डिस्ट्रीब्यूशन हमने डबल की जब हमने अपनी ज्योग्राफिक को एक लिहाज से लिमिट किया, हमने अपना फोकस इंक्रीज किया, 269 की बजाय 91 शहरों में गए, लेकिन उन 91 शहरों में ज्यादा स्टोर्स पर गए। सो इस तरह हमने एक तरफ ऑप्टिमाइज किया और दूसरी तरफ डिस्ट्रीब्यूशन इंक्रीज की। दूसरा पिलर हमारी लेग का है कॉग्स रिडक्शन। कॉग्स रिडक्शन में हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह पहले क्वार्टर से 1 MW का सोलर पावर प्लांट ऑपरेशनल है, उसकी सेविंग्स क्वार्टर ऑन क्वार्टर हमारे और मंथ ऑन मंथ हमारे पास आ रही है। दूसरा, हमने कोल को अपने सिस्टम से एलिमिनेट कर दिया है, हमारी सारी स्टीम प्रोडक्शन बायोफ्यूल पे हो रही है, तो नॉट ओनली आर वी एनर्जी एफिशिएंट एंड आर हैव अ ग्रीनर फुटप्रिंट, इट इज आल्सो गोइंग टू ब्रिंग अस दिस अलोंग विद अदर एफिशिएंसी इनिशिएटिव्स, इंशाल्लाह 2023 में हम 1 अरब रुपया इनसे लैंड करेंगे। अच्छा जी, सो नेक्स्ट अप इज वर्किंग कैपिटल इंप्रूवमेंट। खाली हम रेवेन्यू के ऊपर या मार्जिन के ऊपर ही काम नहीं कर रहे, हम अपना वर्किंग कैपिटल भी इंप्रूव कर रहे हैं कि हम कितने बेहतर तरीके से अपने पैसे कलेक्ट कर सकें, सप्लायर्स को पे कर सकें, इन्वेंट्री मैनेज कर सकें। अगर आप देखिए तो हमारा रिसीवेबल जो है क्वार्टर 1 2022 में एज अ परसेंटेज ऑफ क्रेडिट सेल कोई 131% के ऊपर खड़ा था, आज अल्हम्दुलिल्लाह हम उसको 54% पे ले आए हुए हैं। सो सिग्निफिकेंट हमने अपनी एफिशिएंसी ड्राइव की है इन आर कैश कलेक्शन प्रोसेस। सेम अगर आप हमारा कैश ऑपरेटिंग साइकिल देखें तो 2021 में क्वार्टर फोर में हमारा कैश ऑपरेटिंग साइकिल जो था वो 119 दिन पे चला गया हुआ था। हैप्पी टू रिपोर्ट के क्वार्टर टू में अब वो 45 दिन के ऊपर आ चुका हुआ है, एंड इंशाल्लाह वी देयर विल बी फर्दर इंप्रूवमेंट। ऑब्वियसली इन्वेंट्री हमने खुद हमारी स्ट्रेटजी के तहत बढ़ाई है क्वार्टर वन और क्वार्टर टू के अंदर, क्योंकि फिर हम कुछ एडवांस बाय करते हैं, ये पीरियड ऐसा होता है जो फ्लैश का पीरियड होता है जिसके अंदर चीजें थोड़ी सस्ती होती हैं, क्वार्टर टू और क्वार्टर थ्री में जाके वो महंगी हो जाती हैं, तो थ्रू आर वर्किंग कैपिटल एफिशिएंसीज हमने फिर थोड़ा एडवांस प्रोक्योर किया। जिसको आप दोबारा बढ़ गया था जी, बिल्कुल सर, हमारी जो मतलब आप जो डिफाइन कर रहे हैं क्यों बढ़ रहा है सर? इसलिए बढ़ा है जैसे मैंने आपसे जिक्र किया था कि हमने अगर आप देखें तो मेन कॉम्पोनेंट आपका जो बढ़ा है वो इन्वेंटरी बढ़ा है, 24 दिन से 33 दिन पे गई, 33 दिन से 49 डेज पे गई। तो क्वार्टर वन और क्वार्टर टू चूंकि हमारी इंडस्ट्री में एक ऐसा सीजन होता है जो फ्लश सीजन होता है जहां पे दूध बहुत ज्यादा मिलता है और रिलेटिवली
कम प्राइस के ऊपर मिलता है, तो हमारी इंडस्ट्री जो फ्लश सीजन कहते हैं जी, इफ आई मे, देखिए दो चीजों की वजह से ये जो बढ़ा है ये एज पर स्ट्रेटेजी बढ़ा है। आई थिंक हमारी कैश मैनेजमेंट में ये बेहतरी आई कि हम पाकिस्तान के इन्फ्लेशनरी एनवायरनमेंट में आपको फॉरवर्ड बाय करना है, नहीं तो आप कॉस्ट अवॉइड नहीं कर सकेंगे। जो हमने इन्फ्लेशन आती नजर आ रही थी, हमने टाइमली बाइंग करके अपनी मटेरियल, रॉ मटेरियल की इन्वेंट्री को बिल्ड किया और अपने मार्जिन्स को उसकी वजह से ग्रो किया। ये बेहतर कैश मैनेजमेंट ने हमें अलाउ किया उस मटेरियल इन्वेंट्री को बिल्ड करने के लिए। आपका रिसीवेबल जो है क्वार्टर वन में 42% था, कुछ चीजें आपकी मूव करती हैं। सो फॉर एग्जाम्पल इसके अंदर हमारा एक बहुत बड़ा सर सुन लेना आप क्वेश्चन, एक कंप्लीट हो जाए आंसर फिर उसके बाद पूछिए। क्वार्टर वन से क्वार्टर टू में हमारे इंस्टीट्यूशनल सेल्स सिग्निफिकेंटली ग्रो की है, उसका रिसीवेबल हमारी अपनी एक एंटिटी है उसके साथ रिसीवेबल था कोई 400 मिलियन का जो 30 जून पे खड़ा था। दैट्स वाई आपको क्वार्टर वन से क्वार्टर टू में वो चीज बढ़ती नजर आती है, लेकिन जुलाई के अंदर उसमें से कोई 250 मिलियन के करीब हमने रिकवर कर लिया हुआ है। सो दैट्स वाई वो थोड़ा ऊंच नीच आपकी जो वर्किंग कैपिटल में आती है वो नजर आती है और आनी चाहिए, उसके अंदर कोई ऐसी चीज नहीं होती जी। जैसे आप सब देख रहे हैं हमारा, जैसे मैंने आपको बताया कि हमारा जो फ्लैगशिप ब्रांड है नूपुर, अल्हम्दुलिल्लाह वो पाकिस्तान का फास्टेस्ट ग्रोइंग यूएचटी मिल्क है, और इस वक्त हमने उसकी नई पैकेजिंग इंट्रोड्यूस कराई है जो कि आपको कुछ अरसे में मार्केट में नजर आनी शुरू हो जाएगी। एंड जो हमने रिसर्च की है उसके हिसाब से अल्हम्दुलिल्लाह हमारा प्रोडक्ट और हमारी पैकेजिंग दोनों को कंज्यूमर्स ने बेहद पसंद किया है। हम इस वक्त रीलॉन्च फेज में हैं और मार्केट में साथ साथ ट्रेवल कर रहे हैं, एंड वी आर वेरी कॉन्फिडेंट कि इंशाल्लाह इससे भी हमारी सेल्स को बूस्ट मिलेगा। सर अब आप जो सवाल पूछना चाहते हैं, ज्यादा फर्क आएगा या कम आएगा? नहीं सर, हम प्राइस पैरिटी पे हैं बाकी मेन जितने भी मिल्क ब्रांड्स हैं उनके साथ। प्रॉफिट मार्जिन बहुत कम था ना, तो हमने थोड़ा शिफ्ट किया, बहुत अच्छा है ना आपका जो इनिशिएटिव। मेरा सर कुछ आइडिया है कि, या आप ज्यादा जानते होंगे क्योंकि आपकी फील्ड है, हम तो ऑल ओवर सब कंपनियों को जो है कहते सर, नाम ले लेता हूँ, तरंग ने कुछ बहुत सालों से, आज से नहीं 10 सालों से, वो लीडर तो वही है ना, तरंग ने काफ़ी यानी कि अदाकारों को लेकर और सबको लेकर उन्होंने हर साल इनकी दो पे कैंपिंग लॉन्च होती थी और टीवी वगैरह में और जो है सोशल में, तो वो उनका काफ़ी यानी कि एडवर्टाइजमेंट के ऊपर माल बिकता है। आपका इस तरह का कोई ऐसा शायद दोस्त टी के नाम से कोई आपका ब्रांड है जिसकी जाहिर सी बात है कैंपिंग आपके जाहिर सी बजट कम है, तो जिसकी वजह आपने, तो ये वजह हो सकती है कि जो आपका वो मार्केट शेयर ले रहा है। सर अगर आप ओवरऑल टी क्रीम हमें छोड़ दीजिए, टी क्रीमर सेगमेंट को देखें तो सेगमेंट की डिक्लाइन हमारे वॉल्यूम डिक्लाइन से ज्यादा है, तो हमने मार्केट शेयर लूज नहीं, गेन किया है बट इन अ डिक्लाइनिंग सेगमेंट। हर वक्त की एक स्ट्रेटेजी होती है। आज से 15 साल पहले तरंग की स्ट्रेटजी बहुत अच्छी थी, तरंग के लिए, एग्रो फूड्स के लिए। आज उस सेगमेंट की रियलिटी बदल गई है, आज उस सेगमेंट में ग्रोथ नहीं है, मार्जिन्स प्रोटेक्ट हो गए हैं क्योंकि सारी इंडस्ट्री ने रियलाइज कर लिया है कि उसमें मार्जिन को प्रोटेक्ट करना जरूरी है, लेकिन सेगमेंट लॉन्ग टर्म डिक्लाइन में है इंक्लूडिंग तरंग। हमारी इन्वेस्टमेंट आपको कहां नजर आएगी, आपको या कहां नजर आई पिछले साल, चले ऐसे देख लेते हैं, आपको हमारी इन्वेस्टमेंट बहुत अरसे बाद नूरपुर ब्रांड के पीछे नजर आई होगी टीवी पे, और इंशाल्लाह गोइंग फॉरवर्ड जो हमारी पोर्टफोलियो स्ट्रेटेजी है हम नूरपुर के पीछे इन्वेस्ट करते रहेंगे। उस नूरपुर की मार्केटिंग इन्वेस्टमेंट का फायदा क्या है कि उस नूरपुर की इन्वेस्टमेंट में हमारा मिल्क नूरपुर का ब्रांड है, बटर बहुत अच्छा मार्जिन का प्रोडक्ट है नूरपुर का ब्रांड है, चीज नूरपुर का ब्रांड है, तो ये तमाम ब्रांड्स आपको हाउस ऑफ नूरपुर के तहत इसके बहेंड हम इन्वेस्टमेंट पीछे भी हमने शुरू कर दी है और आगे भी मार्केटिंग इन्वेस्टमेंट करेंगे, इसी वजह से ये ग्रोथ आ रही है जो आप देख रहे हैं 50% की ग्रोथ फर्स्ट हाफ में। अच्छा दूसरा ये छोटा सा एक दो सवाल है ज्यादा जो है क्या आते, आपने कहा डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क, आपका अपना डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है जो जिसको आप खुद रन करते हैं या आप? नहीं, थर्ड पार्टी, जैसे कि इंडस्ट्री नॉर्म है वैसे। अच्छा, उनका कमीशन क्या होता है सर?
सर वो इंडस्ट्री की नॉर्म के साथ ही रफली बता रहे यार, हम 3-4% के बीच में, बस इससे ज्यादा नहीं। अच्छा जैसे सोलर पैनल का आप सोलर जो है कहते हैं उसको आप कह रहे थे, इसमें यहाँ स्लैड भी आई, 1 million rupees की आप सेविंग की बात कर रहे हैं जी, तो सर ये कितने पीरियड्स के अंदर एक, ये हमारे एस्टिमेशन है कि एनुअलाइज्ड एक साल की, इसमें सिर्फ सोलर नहीं है, इसमें सोलर भी है, इसमें बायोफ्यूल भी है, इसमें हमारी अदर पैकेजिंग रिलेटेड एफिशिएंसीज भी हैं, प्रोसेस रिलेटेड एफिशिएंसीज भी हैं, तो मुकम्मल कॉग्स को मिलाकर हम ये टारगेट कर रहे हैं कि हम फुल ईयर में इतनी सेविंग करें। Okay, so there are a lot of questions virtually as well. So I would like to, you know, ask those questions too. And then we can move to the physical participants. So pehla question jo hai, wo Mr. Abdullah Umar ki taraf se aaya hai. He's from NDB Funds. He's asking that why sales were declined by 10% on a quarter-on-quarter basis, despite increase in milk prices. And what was the volumetric decline? What was the volumetric decline in milk and butter category? Please share. On a quarter on quarter basis. Quarter one versus quarter two. Yeah. Volume. जी, I think उसकी वजह ये है कि हमारे quarter one में जैसे वसीम ने explain किया कि हमारे institutional sales के orders थे जो हमने front load किए. So to be more specific. We have a tender of around 1.4 billion rupees from RVFC. वो tender को हमने front load किया, first quarter में supply कर दिया सारा, because we expected कि raw milk की price और ऊपर चली जाएगी quarter two में. उस margin erosion को avoid करने के लिए हमने अपने tender को March तक complete कर दिया, because we were worried about the inflation that was coming up. Hence आपको quarter on quarter एक slightly different नजर आता है. So quarter one has an impact of that tender being front loaded. Okay, thank you for the clarification. The next question is from Muhammad Saad from Ismail Iqbal Securities. He's asking, where do you source milk from? So हमारा milk जो है जी, हम खुद हमारी अपनी कलेक्शन का पूरा एक सेटअप है अक्रॉस पंजाब, और हम खुद मिल्क कलेक्ट करते हैं, छोटे फार्मर्स के पास भी जाते हैं, लार्ज फार्म्स के पास भी जाते हैं, और डिफरेंट सोर्सेस से हम लोग खुद वो कलेक्ट करते हैं डेली बेस के ऊपर और उसको फिर यूज करते हैं। Do you have any plans to enter the pasteurized milk market in the future? देखिए हमारी जो स्ट्रेटेजी आपने देखी, दैट इज फोकस्ड ऑन मार्जिन एक्रेटिव ग्रोथ. Margin accretive growth mein we have plans for entering new categories, but only if they add to our margin. So wo hum ek evaluation kar rahe hain. I cannot reveal too much about it, but what I can tell you is that you will see 4G Foods entering new categories, but profitable categories. Okay, that's great. Moving on to the next question. Can you please share reasons behind contraction in gross margins? Will be quarter on quarter basis pe? अगेन आई थिंक इसका पार्ट थोड़ा सा इंडस्ट्री के साथ है, जो हमारी इंडस्ट्री में दूध की सोर्सिंग होती है. क्वार्टर वन इज पीक फ्लश, जब दूध अबंडेंट होता है और सस्ता होता है, और क्वार्टर टू और क्वार्टर थ्री में दूध ऊपर जाता है. सो इसमें थोड़ी सी फिर इवेंचुअली प्राइसिंग आती है और वो कवर, जैसे एज वी स्पीक दैट प्राइसिंग हैज कम, इट विल बी रिफ्लेक्टेड इन क्वार्टर थ्री रिजल्ट्स इंशाल्लाह. सो ये जो मार्जिन की मूवमेंट है ये एज पर प्लान है. Okay, thank you. What portion of your cheese sales is retail and what is contractual sales? So cheese ki majority actually is institutional sale. I think that's what they mean by contractual sale. Mm-hmm. Cheese mein, we are the sole suppliers to McDonald's in Pakistan. We are the sole suppliers to KFC in Pakistan, and they constitute most of our sales. Okay, and do you have can you also share the expectations going forward regarding milk prices? Dekhiye, it is very fair to assume that long term, jo Pakistan mein inflationary pressure hai, well, I shouldn't say long term, I should say probably next 12 to 18 months, it may not go away. So fundamentals jo Pakistan ke hain, जिसमें जो कि मिल्क प्राइसिंग, रॉ मिल्क प्राइसिंग को ऊपर पुश कर रहे हैं, वी एक्सपेक्ट दैट टू कंटिन्यू. एंड अगेन लाइक वी हैव डन ओवर लास्ट 18 मंथ्स, हमारी स्ट्रेटेजी ये होगी टू इन्वेस्ट बिहाइंड आवर ब्रांड, इंश्योर दैट देयर इज इनफ वैल्यू इन इट फॉर अस फॉर इट टू सस्टेन प्राइस इंक्रीजेस,
and sustain and build margins through efficiencies. Okay. The next question is from Alphala AMC. He's asking that what are the updates on packaging side as its cost was relatively higher and the management indicated that you were going for localization too. So is there any update on that? Yes, there are two parts to this question. One is there was one SKU that was imported and we have successfully localized in quarter one. And as a result, versus same period last year, we've been able to grow the gross margin by 2%. However, because of the devaluation and the overall inflationary pressure, the pricing of packaging, just like everything else, is going up after being localized for that. And we do expect that that's not something which we have not planned for. Okay. There are a lot of questions with regards to the market share of Oji Foods in different segments. If you could share an overall share in the total market and also segment wise, and where do you expect to achieve in the long run? So I think we are the market leaders in butter. In butter, our share is in excess of 55%. Again, in tea creamer, our market share is around 20%. In milk, our market share is around 7-8%. And I think the good news is that milk is a big market, dominated 85% of the market is with only two players. And we've just started growing there. So although our share is 8%, but we have been on a rapid growth, 70% last year, 50% this first half. So I think there's a lot of headroom to grow in milk. Okay, great. Mujtaba is asking that how much inventory days does FFL usually maintain? And is it possible for the company to use the flush season procured cheap milk for sales during peak season in summer with inventory management? जी बिल्कुल हो सकता है लेकिन remember के ultimately जो fresh milk है उसको store नहीं किया जा सकता so आप जितना खरीदते हैं then you convert it into skim milk powder या into dried powder and then later on आप उसको adjust कर सकते हैं use कर सकते हैं लेकिन there is always a limitation on how much you want to carry उसकी interest cost क्या है given such a massive inflationary environment plus based on the interest cost, जो इस वक्त base rate ही 22% के करीब है, तो actually वो देखना पड़ता है कि where does it make sense, कितना carry करें और कितनी आगे लेके जाएं. So I think it's always a balancing act. Okay. So moving on to the next question, can you also provide some commentary on the legacy debt clearance and its impact on the bottom line? Do you expect sustainable cash flow generation in future, which would enable keeping debt balance in check in the coming periods? Ji, so we paid off approximately 8 billion of debt in March 2023. Jiske baad is waqt we are debt free. कोई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन की डेट हमारे ऊपर नहीं है थ्रू इफेक्टिव कैश फ्लो मैनेजमेंट ऑल्दो वी हैव अ रनिंग फाइनेंस लाइन बट वी टिल नाउ नॉट यूटिलाइज्ड दैट एज वेल बिकॉज वी हैव बीन सॉर्ट ऑफ इफेक्टिवली मैनेजिंग आवर वर्किंग कैपिटल एंड it will depend as the operation grows inshallah and as it becomes profitable obviously we would want maybe at some stage to take some increase in running finance or long term loans depending upon how we want to invest in our assets or our working capital but that we'll see as it comes okay so I see a lot of questions on institutional sales as well that what is the existing share and how much is it expected to grow? And when you talk about the revenue growth in the future, so does the company have any further, plans to enhance this institutional sales or how does the company plan on, growing it forward? So what has happened in institutional sales, and that's, I guess, all of you that operate in Pakistan can relate to it, is because of massive devaluation and inflation, a lot of companies have gone for import substitution. And that in itself has presented us with an opportunity. And that's where we landed McDonald's. That's where Unilever is one of our largest customers. That's where Military Dairies is one of our largest customers. And we expect this trend to continue.
And I think this opportunity is with us. We are, as we speak, working on more leads. And we think this, we are in talk form with many other companies right now that I can't name, which are looking to localize. In fact, I was in a meeting only yesterday with some Japanese partners who again want to localize their sourcing. So to broadly answer the question, import substitution is critical for sustainability of businesses in Pakistan. The businesses that require imported dairy products in some form are working with us to localize their sourcing, and this opportunity will not go away in foreseeable future. Okay. There are a lot of questions incoming with regards to the market share target for the company for calendar year 24 and 25. The management can share the guidance on that. So look, I will not be able to give the exact share target, but let me put it this way. What we aim for is to be a 100 billion company in Pakistan in 5 years' time. And that's our aim. That's our ambition. In order to achieve that ambition, we have to grow our existing categories, we have to enter new categories, and we have to build capability. The good news is Pakistan is a fantastic place for consumer business. It still is. The consumer spend is in excess of $300 billion annually. The top 10 companies with a revenue in excess of $100 million, five of them are food. Two of them have dairy in their portfolio. So we are in the right place. And we believe that we need to realize that potential. And with the structure of P&L improving, I think we will have the backing of the shareholders to go ahead and realize our ambition. Okay, so this 8% market share, is it in overall milk industry or only, in packaged milk? Only in UHT packaged milk. Okay, that's good. So can you also shed some light on the higher taxation that was seen in the second quarter? Was it because of the minimum turnover tax or is there any other reason behind it? Our volumes are significantly increased. So uski wajah se uska aata hai seedha. There is no other reason. Okay. I don't have any questions from the virtual participants, so maybe we can take some from the physical ones. Abhi expo mein jo hai kehte food and dairy jo hai kehte exhibition laga hua tha, to wahan par kafi company aayi hui thi aur jo hai kehte hain jo doodh खुशक दूध जो इंपोर्ट करते हैं ना सर, जो जोड़िया बाजार है और जो पंजाब के अंदर बहुत सारी ऐसी मार्केटें हैं, तो सर आपको पता है $1 बिलियन से ज्यादा का जो है खुशक दूध पाकिस्तान इंपोर्ट करता है, और अब जो है जो जोड़िया बाजार में जो इंपोर्ट करने वाले वो फंस गए, तो सर अभी बहुत सारी कंपनियों ने जो है क्या एक्सपेंशन में भी जा रहे हैं। अभी मुझे बता रहे थे उसी एक्सपो में कि जो है क्या हमने नेस्ले वालों से कॉन्ट्रैक्ट किया है और नेस्ले का कह रहे थे कि वो उनका कुछ है कि वो पीक सीजन सॉरी ऑफ पीक में जो है क्या वो खुशक दूध बना लेते हैं और फिर वो बंद कर देते हैं। तो सर आपके जहन में कोई ऐसा है कि क्योंकि पंजाब में माशाल्लाह से क्योंकि इनका जो मैं बात करूं नाम नहीं लेता मेमन पार्टी हैं, तो वो उन्होंने नूरियाबाद में इन्होंने ये अपना जो है ना प्लांट लगाया और एक इसको एक्सपेंशन कर रहे हैं, हॉलैंड से मशीनें मंगाई यूरोप से, तो आपका तो पंजाब में सर बहुत दूध सस्ता है, तो आप कुछ ऐसा प्लान करें ना सर, स्कीम है, ड्राई है, फुल क्रीम है, इस तरह के जो है क्या हैं, इसकी एक्सपायरी भी मेरे ख्याल 6-8 महीने की होती है, तो उसको आप बेटर जो है कहते हैं रिजर्व। सो जस्ट टू रीअश्योर यू, हमने पिछले साल ही अपने पाउडर प्लांट को एक्सपैंड किया है और हमारे पाउडर प्लांट की कैपेसिटी ऑलमोस्ट डबल हो गई, और वो इसी नजरिए और इसी वजह से किया है। और जो पहले बात हो रही थी कि इंस्टीट्यूशनल बिजनेस, तो वहां पे ग्रोथ भी इसी वजह से आ रही कि ये सब इम्पोर्टेड डिमांड हमारे पास लोकली आ रही है। इनफैक्ट पाकिस्तान, और ये एक रीजन और है रॉ मिल्क की प्राइस इंक्रीज होने का, क्योंकि दूध इंपोर्ट नहीं हो रहा तो पाकिस्तान में जो अवेलेबल दूध है उसकी प्राइस ऊपर जाएगी। जी जी जी। और ये डायनेमिक चेंज होता नजर नहीं आ रहा जी। ये डायनेमिक, ये अपॉर्चुनिटी यहाँ पे रहेगी। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इसको देखते हुए अपने पास इन्वेस्टमेंट इस साल कर ली है, हमने अपने पाउडर प्लांट को एक्सपैंड कर दिया है
ताकि हम अपनी जरूरत के लिए और मार्केट की जरूरत के लिए, जैसे वसीम पहले बता रहे थे, फ्लश सीजन में उसको दूध को इन्वेंटराइज कर ले और फिर रेस्ट ऑफ द ईयर में अपने लिए और बाकी के लिए इस्तेमाल कर सकते। सर ये तो आपका जो बोरो की शिकल में 25 किलो का जो बोरा आता है, जैसे मिलाक है, पाकिस्तानी प्लेयर है, वो बहुत सारे नाम नहीं लेता, तो सर आपका तो ऐसा कोई नहीं आता नजर मार्केट में? हम मार्केट में नहीं, होलसेल में, मार्केट में, होलसेल मार्केट में नहीं, हम डायरेक्ट कस्टमर्स को बेचते हैं मार्केट में। अच्छा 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 दूसरा सवाल ये था कि नूरपुर बटर तो बहुत माशाल्लाह से नजर आता है, क्योंकि वो तो आपको विरसे में मिला है, मगर जो चीज में जब आप गए, चेडर चीज या मोजेला जो भी चीज होती है, उसको हम डिस्प्ले में नहीं नजर आते। किसी भी बड़े स्टोर में चले जाए, अभी आदम्स चीज नजर आएगी और बहुत सारे नाम है, आपका चीज नजर नहीं आएगा, तो इसको थोड़ा सा जो है डिस्प्ले के लिए, शोकेस के लिए थोड़ा सा कुछ जी बिल्कुल प्लान है आपका? बिल्कुल नोटेड और करना चाहिए। और एक एक सवाल था कि सर ने कहा कि हम जो है क्या आते हैं सॉरी डेट फ्री हो गए, तो ये लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म दोनों के, अभी एक रुपए का भी आप वर्किंग कैपिटल जो ठीक है, हम दुआ करें कि माशाल्लाह से हमारी कंपनी तरक्की करे। अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम सर जी, इस वक्त मुझे ये बताएं कंपनी की बुक वैल्यू क्या है आपके शेयर की, और दूसरी बात यह है कि आपने ब्रीफिंग और रिजल्ट का जो टाइम है ना, उसमें आपने इतनी शॉर्टेज रखी हुई है, कम से कम एक दिन का गैप रखा करें। अभी यहाँ रिजल्ट आए हैं और यहाँ ब्रीफिंग के लिए आ गए हैं, या तो आपके रिजल्ट जो सवाल आ रहे हैं उनके पास या तो रिजल्ट पहले चला गया था, उनको इतना मौका मिल गया, उमूमन एक दिन का तो गैप रखे आप। हमारे जी किसी के पास पहले नहीं गए, बोर्ड मीटिंग अभी हमारी हुई है जुमे से पहले, और उसके बाद हम लोगों ने जब PSX को रिलीज किया रिजल्ट, उसके बाद आया, तो किसी के पास बहुत स्पेशल रखा आपने। आप सही कहते हैं जी, वी विल इंशाल्लाह ट्राई नेक्स्ट टाइम कि हम, हाँ आप सही कहते हैं। मुझे बता आपने ये आज हमने एक्सपेंशन शुरू कर दी है या हो गई है, तो उसके लिए आपने कोई लोन वगैरह लिया? हमारा जी जैसे आप लोगों का हमने जिक्र किया था कि हमारा अदर देन राइट्स की इंजेक्शन हुई थी कोई 11 बिलियन की, उस 11 बिलियन में से हमने 8 बिलियन के लोन पे कर दिए थे, और जो बाकी पैसा था वो फिर हमने अपनी डिफरेंट जगहों में इंक्लूडिंग वर्किंग कैपिटल की मैनेजमेंट के अंदर हमने यूज किया था, तो उसी के थ्रू ही एक्सपेंशन भी है। अच्छा। सर ये मुहर्रम के अंदर आपकी सेल बढ़ जाती होगी मेरा मानना? जी सर बढ़ जाती है। हाँ जी, बस ये 9-10 मुहर्रम से पहले एक पीक आती। यार हमारी इस वक्त जो ब्रेकअप वैल्यू है वो तकरीबन 5 रुपए पर शेयर। आपका जो डिविडेंड का अगर इरादा है तो इसको पहले पूरा 10% ले जाएं। हाँ ऑफ कोर्स, एक दफा हम अपनी वैल्यू पर देखें, इस वक्त भी अगर आप नोट करें तो तकरीबन जनवरी से लेके अभी तक 48% हमारा शेयर ग्रो किया है, आज जो वो आ रहा है, सो अल्हम्दुलिल्लाह वी हैव डन वेल। पिछले एक साल में 6 महीनों में तकरीबन 48% ग्रो किया, अगर आप 12 महीनों में देखें तो तकरीबन 10% के करीब ग्रो किया, तो ऑब्वियसली वी वुड वांट कि हम एक दफा अपने उसके ऊपर पार के करीब जाएं। जब तक प्रॉफिटेबल इंशाल्लाह कंपनी पूरी तरह हो जाएगी तो उसके बाद फिर सर ये तो देखिए प्लान हम प्लान कर सकते हैं। इस वक्त आपकी बुक वैल्यू अगर 5-10 आप करने जाएंगे तो इसमें तो 3-4 साल तो मेरा नहीं ख्याल है जी। आई थिंक अगेन मैंने जैसे शुरू में कहा, हम अपनी एक्सपेक्टेशन तो जरूर दे सकते हैं, हमारा व्यू ये है कि हम इंशाल्लाह अगले साल कुछ कोशिश कर रहे होंगे प्रॉफिटेबल होने की। देखिए हमारे लिए यहाँ बैठ के अपनी शेयर प्राइस को प्रिडिक्ट करना पॉसिबल नहीं, और ना ही हम उसकी अटेम्प्ट करेंगे। व्हाट वी आर हियर टू वो एक आउटकम है जी, शेयर प्राइस एक आउटकम है। हम आपको ये रीअश्योर दिखाने आए हैं कि ये हमारे प्लान्स हैं और इन प्लान्स के ऊपर हम कॉन्फिडेंट हैं। इस इन प्लान्स ने पिछले 8 माह में रिजल्ट्स देने शुरू कर दिए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 4 माह से हम ग्रीन में हैं और पैट पॉजिटिव हैं, और हमारी पूरी कोशिश होगी कि इसको हम एक्सेलरेट। ये अगस्त के महीने में एक इंटरनेशनल फेयर हो रही है एक्सपो में,
तो उसमें आप हिस्सा ले रहे हैं? सर हम एक्सपोर्ट के लिए एक पूरी स्ट्रेटजी बना रहे हैं और ये जो करंट डिवेल्यूएशन है उसमें एक्सपोर्ट वायबल हो जाती है, अदरवाइज दूध को एक्सपोर्ट करना बहुत मुश्किल है पाकिस्तान से, लेकिन जितनी डिवेल्यूएशन हो गई है उसमें उसकी वायबिलिटी बन जाती है। तो उसके लिए हम एक पूरा सिस्टम खड़ा कर रहे हैं जिसको सस्टेनेबल तरीके से लॉन्ग टर्म एक्सप्लोर करेंगे। उसके अंदर यस फेयर्स भी होंगे और भी जो टूल्स होते हैं मार्केट एक्सप्लोरेशन के, वो हम सब इस्तेमाल करेंगे। इंटरनेशनल जो फूड की जो हो रही है एक्सपो होगा जो प्रोग्राम, तो उसमें आप जो है कैसे करेंगे अपना? सर वो एक्सपोर्ट का एक तरीका कार है, उसमें एक्सपोज भी हैं, उसमें एजेंट्स भी बैठे होते हैं, ट्रेडर्स भी होते हैं, तो वो उसी को ही हम फॉलो करते हुए कर रहे हैं। जी रूट टू मार्केट स्ट्रेटजी का मकसद ये है कि हमने पाकिस्तान में दुकानों तक अपना माल कैसे पहुंचाना है, तो उसका ऑब्जेक्टिव ये होता है कि आपने एफिशिएंट तरीके से ज्यादा रेलिवेंट दुकानों पर अपना माल पहुंचाना है। तो हमने, और ये आपकी पोर्टफोलियो स्ट्रेटजी का एग्जीक्यूशन आर्म है, तो आपने आपका ब्रांड किस दुकान पर बिक सकता है वहां तक पहुंचना चाहिए, उस स्ट्रेटजी को सादा अल्फाज में रूट टू मार्केट स्ट्रेटजी। जी जी, हमने एक जो एक स्ट्रेटेजिक डिसीजन लिया था कि हमारी डिस्ट्रीब्यूशन, हमारे वैल्यू, हमारा फोकस वैल्यू एडेड मार्जिन एक्रेटिव प्रोडक्ट्स पर है, हमने उनको डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए हमें क्या चाहिए, वहां हमने इन्वेस्ट किया, और जहां हमारी लेगेसी डिस्ट्रीब्यूशन थी जो कि प्रॉफिटेबल नहीं होने दे रही थी उसको हमने डाइवेस्ट किया। सो ये एक स्ट्रेटेजिक कॉल। सर बिल्कुल आपसे कह रहे हैं। दूसरी बात यह कि देखिए हमारे पास डेटा है ना, डेटा हमें बताता है कि यूएचटी मिल्क यानी ऑल पर्स प्लस मिल्क प्लैक प्लस सारे ब्रांड्स मिलके 90% सेल इन 92 शहरों में, तो हमें क्या जरूरत है 271 में जाने की, तो हम यहीं पर ही अपना वॉल्यूम आराम से ग्रो कर सकते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह कर रहे हैं। अच्छा, सो वी डोंट हैव एनी क्वेश्चंस फ्रॉम द वर्चुअल पार्टिसिपेंट्स नाउ, सो आई थिंक वी शुड कंक्लूड टुडेज सेशन। आई वुड रिक्वेस्ट द मैनेजमेंट टू प्लीज से द कंक्लूडिंग रिमार्क्स। जी देखिए, थैंक यू वेरी मच, आप लोग टाइम लगा के हमेशा की तरह आए। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि हमारी गालिबन ये तीसरी ब्रीफिंग इन पर्सन है और चार या पांच ब्रीफिंग, दो ब्रीफिंग्स हमने ऑनलाइन भी की थी। आप में से वो लोग और आप में से कई से चेहरे ऐसे हैं जो कि जिन्होंने हर ब्रीफिंग अटेंड की है। आप देख सकते हैं कि जो हमने आज से एक साल पहले स्ट्रेटजी हाईलाइट की थी, अल्हम्दुलिल्लाह इट हैज स्टार्टेड बियरिंग रिजल्ट। हम कोई नया काम नहीं कर रहे, हम वही चीजें जो हमने एक साल पहले आके बताई थी हम क्या करना चाहते हैं, हम मार्जिन इक्रेटिव प्रॉफिटेबल ग्रोथ चाहते हैं, हम अपनी कॉग्स को रिड्यूस करना चाहते हैं और अपनी कैपेबिलिटी बिल्ड करना चाहते हैं। हम इन्हीं तीन चीजों पर काम कर रहे हैं। ये एक बड़ी सादा सी सिंपल स्ट्रेटजी है एंड अल्हम्दुलिल्लाह इट इज ब्रिंगिंग रिजल्ट्स फॉर अस। सो आज बैठ के हम ज्यादा कॉन्फिडेंट हैं इंशाल्लाह कि हमारी बिजनेस इज हेडिंग इन द राइट डायरेक्शन। पाकिस्तान का कंज्यूमर मार्केट फूड बिजनेस इज अ बिग प्रॉफिट पूल। हमारी कंपनी ने अब अपनी पोटेंशियल रियलाइज करना शुरू कर दिया है एंड वी फोरसी इंशाल्लाह कि ये ट्रेंड आगे भी चलेगा। पाउडर मिल्क में मार्केट में लाएंगे पाउडर मिल्क? सर मैं स्पेसिफिक जवाब नहीं दे सकता, मैं सिर्फ ये कह सकता हूं कि हमारी स्ट्रेटजी है कि हमने मार्जिन एक्रेटिव कैटेगरीज में एंटर होना है, तो ऐसी तमाम कैटेगरीज को हम इवैल्यूएट कर रहे हैं। अच्छा सर देखिए, मैं तो इस बारे में मैं कुछ नहीं कहूंगा, मैं सिर्फ यही कहूंगा, जी जी मैं सिर्फ यही कहूंगा कि हम तमाम मार्जिन एक्रेटिव कैटेगरीज को इवेलुएट कर रहे हैं और वो जो हमें फीजेबल होगी उसके अंदर हम एंटर करेंगे। थैंक यू टू द मैनेजमेंट फॉर योर टाइम।